दोस्तों, एक बार फिर नमस्कार। मैं खगेश आज एक बिल्कुल अलग तरह की कविता आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। और ये जो कविता है, कविता जन्म कैसे लेती है, वहां से शुरू होती है। एक बार मैं बस में सफ़र कर रहा था, तो जो सड़क के दोनों तरफ जो दो पेड़ लगे रहते हैं, उन पेड़ों को देख के मेरा कभी मन सोच में पड़ गया और एक कविता ने जन्म लिया। वो कविता एक ऐसी कविता है जो पेड़ों के साथ मैंने लिखी है। कविता पेड़ पर है और इशारा कहाँ पर है, आप समझदार हैं। कपड़े कविता का मजमून से आप जान जाएंगे कि ये कविता किस उद्देश्य से लिखी गई। लेकिन जो प्रेरणा है, वो प्रेरणा उन दो वृक्षों के साथ शुरू हुई जो सड़क के दोनों तरफ लगे रहते हैं। तो मैं अपनी बात शुरू करता हूँ। नई तरह की, बिल्कुल नई तरह की कविता है। मैं चाहूँगा आप इस तरह की कविताएं अगर आप और सुनना चाहते हैं तो ये मेरा चैनल खगेश शर्मा की वो कविताएं, इसको आप सब्सक्राइब जरूर करते रहें। तो मैं सब शुरू करता हूँ। सड़क के किनारे खड़े हुए दो दरख्त, सड़क के किनारे खड़े हुए दो दरख्त, एक नरम दूसरा थोड़ा सख्त। सड़क के किनारे खड़े हुए दो दरख्त, एक नरम और दूसरा थोड़ा सख्त। आज कितने पास से अपनी दास्तां कह रहे हैं दोस्तों, आज कितने पास से अपनी दास्तां कह रहे हैं। याद कर रहे हैं वह वक्त जब रोपा गया था सड़क के दोनों किनारे जो पड़ी थी रिक्त। सड़क के दो किनारे खड़े दो दरख्त, एक नरम दूसरा थोड़ा सख्त। आज कितने पास से अपनी दास्तां कह रहे हैं। याद कर रहे हैं वह वक्त जब रोपा गया था सड़क के दोनों किनारे जो पड़ी हुई थी रिक्त। जब निकली थी कोपलें, जब निकली थी कोपलें, जब निकली थी कोपलें और नन्ही नन्ही टहनियाँ, जब निकली थी कोपलें और नन्ही नन्ही टहनियाँ जो झेलती थी, जो झेलती थी आंधियाँ और तूफान, सर्दी और बरसात। जो झेलती थी आंधियाँ और तूफान, सर्दी और बरसात। झुकती थी एक दूजे की ओर, झुकती थी एक दूजे की ओर, लेकिन नहीं दे पाती थी सहारा। झुकती थी एक दूजे की ओर, लेकिन नहीं दे पाती थी सहारा। दुख नहीं, दुख ही नहीं, बांटना खुशी भी साथ साथ। दुख ही नहीं, बांटना खुशी भी साथ साथ, जो मिलती थी इन्हें फागुन की बयार से। दुख ही नहीं, बांटना खुशी भी साथ साथ, जो मिलती थी इन्हें फागुन की बयार से, चंदा की चमकार से, सावन की फुहार से और कोयल की पुकार से। दुख ही नहीं, बांटना चाहना खुशी भी साथ साथ, जो मिलती थी इन्हें फागुन की बयार से, चंदा की चमकार से, सावन की फुहार से और कोयल की पुकार से। समय की अवधि के साथ, समय की अवधि के साथ फैलने लगा था दामन। समय की अवधि के साथ फैलने लगा था दामन। खुले आसमां के तले दोनों ने बढ़ाया था कदम। खुले आसमां के तले दोनों ने बढ़ाया था कदम, यौवन की दहलीज पर, और हुआ था उनका प्रथम स्पर्श। दोनों ने बढ़ाया था कदम यौवन की दहलीज पर, और हुआ था इनका प्रथम स्पर्श। जब बासंती हवा के झोंकों ने, जब बासंती हवा के झोंकों ने मिला दिए थे इनके हरे कोमल पात। जब बासंती हवा के झोंकों ने मिला दिए थे इनके हरे कोमल पात, असीम सुख मिला एक लंबे अंतराल के बाद। जब बासंती हवा के झोंके ने मिला दिए थे इनके हरे कोमल पात, असीम सुख मिला एक लंबे अंतराल के बाद। इन्हीं स्मृतियों के बीच, इन्हीं स्मृतियों के बीच, इन्हीं स्मृतियों के बीच
वही माली जो अब तक देता आया था खाद व पानी, करता रहा था रखवाली अब तक इन्हें बढ़ाने को। वही माली जो अब तक देता आया था खाद व पानी, करता रहा था रखवाली अब तक इन्हें बढ़ाने को। हाथ में था दरख्त छांटने का धारदार हथियार, हाथ में था दरख्त छांटने का धारदार हथियार। उसे सहन नहीं हुआ इनका बेबाक मिलना, उसे सहन नहीं हुआ इनका बेबाक मिलना। काट दिए मिले हुए पत्ते और छांट दी टहनियां, काट दिए मिले हुए पत्ते और छांट दी टहनियां। बड़ी बेरहमी से, बड़ी क्रूरता से कर दी दोनों के बीच पुनः दूरी पैदा, कर दी दोनों के बीच पुनः दूरी पैदा। कर दिया दोनों को असहाय और बेचार, लेकिन इस बार यह दूरी एक कहर लेके आई। एक दूसरे को रिक्त आंख से निखारा और मन में समाई, एक दूसरे को रिक्त आंख से निहारा और मन में समाई। दोनों जहां थे उसी जगह सूझकर जान गंवाई। उनके बाकी निशान एक कहानी बन गए हैं, उनके बाकी निशान एक कहानी बन गए हैं। अब वे दोनों सड़क के दोनों किनारे मील का पत्थर बन गए हैं। एक दूसरे को रिक्त आंख से निखारा और मन में समाई। दोनों जहां थे उसी जगह सूख कर जान गंवाई। उनके बाकी निशान एक कहानी बन गए हैं। अब वे दोनों सड़क के दोनों किनारे मील का पत्थर बन गए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद इस कविता को सुनने के लिए। मेरी आपसे फिर एक बार निवेदन है कि इस तरह की कविताएं आप मुझे सब्सक्राइब करके मेरा उत्साहवर्धन करते रहें, तो मुझे भी प्रेरणा मिलेगी। मैं भी नई नई कविताएं लिखता रहूँगा और आपको नई नई कविताएं सुनने को मिलेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।